दोस्तों नमस्कार। आज हम रिपेयर करने वाले हैं और चेक करने वाले हैं एलईडी टीवी। ये जो आप चलता हुआ एलईडी टीवी देख रहे हैं ये है एलजी का 32 इंच का एलईडी टीवी। टीवी के अंदर प्रॉब्लम है, इसका चलाते ही लगभग कभी तो 1 घंटे में या कभी 5 मिनट में ही और कभी 1 मिनट में ही इसका साउंड है जो बिल्कुल पूरी तरह से चला जाता है। प्रॉब्लम कहाँ पर है और किस तरह से चेक करना है, किस तरह से ठीक करना है, एलईडी टीवी साउंड प्रॉब्लम रिपेयरिंग की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो बहुत ही ज़्यादा नॉलेजफुल होने वाला है, तो वीडियो को लाइक अभी से कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए। मैं हूं आपका दोस्त भरत जांगिड़ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिक सॉल्यूशन। तो आइए दोस्तों, तो सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए ये जो सेटअप बॉक्स है उसका साउंड देखिए। यहाँ पर ये पूरा साउंड यहाँ पर खुला हुआ है सेटअप बॉक्स का। ये देखिए यहाँ पर टीवी का साउंड भी हमने यहाँ पर बढ़ा दिया है, पर टीवी के अंदर साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा है। इसके बाद हम देखिए टीवी को ऑफ करके चलाते हैं। तो टीवी को ऑफ करते हैं, तो ये टीवी को ऑफ कर दिया है हमने। अब यहाँ पर टीवी को ऑन कर देते हैं। तो ये टीवी ऑन कर दिया है। कहा था कि हिंदुस्तान एक खूबसूरत दुल्हन के मानिंद है। टीवी को ऑन करने के बाद में साउंड आ गया है, एक बार साउंड आया है तुरंत चला गया है। दोबारा ऑफ करके ऑन करते हैं। देखिए ये ऑफ कर दिया है और ये ऑन कर दिया है। उन बुजुर्गों को मानने वाले उन साउंड आ गया है और ये चला गया है। तो ये प्रॉब्लम है, तो टीवी को तो खोल कर ही चेक करना पड़ेगा। बाकी सेटअप बॉक्स तो हमारा बिल्कुल ठीक है, कस्टमर ने भी 2-3 बदल कर चेक कर लिए हैं। तो यहाँ पर टीवी को करते हैं ऑफ और टीवी को खोलना भी पड़ेगा। तो सबसे पहले टीवी को हम रख लेते हैं उल्टा, पावर केबल निकाल देते हैं यहाँ से। इसके बाद में ऑडियो वीडियो की ये लीड है जो 3RC, इसको भी निकाल देते हैं। अब टीवी के स्क्रू खोल लेते हैं फटाफट से। सभी स्क्रू, काफ़ी ज़्यादा स्क्रू इसमें लगे हुए हैं बैक पैनल में, तो यहाँ पर इसको घुमा कर रख लेते हैं। और यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर स्क्रू हैं, काफ़ी ज़्यादा स्क्रू हैं। सभी स्क्रू खोलने के बाद में पूरा बैक पैनल आराम से निकल गया है और कुछ लॉक वगैरह कुछ भी नहीं है, स्क्रू से ही फिक्स था। तो इसको तो रखते हैं, पावर केबल लगा देते हैं यहाँ पर, क्योंकि ऑन करके चला कर चेक करेंगे। तो ये ऑन कर दिया है हमने और ये ऑडियो वीडियो की लीड भी यहाँ पर लगा देते हैं। तो ये वीडियो का लग गया है और रेड और वाइट हमारे ऑडियो के हैं, तो ऑडियो लगा दिया है। ऑडियो आ चुका है, देखिए यहाँ पर आवाज़ आ रहा है। यहाँ पर न्यूज़ में रिवेट हो रही है, तो साउंड तो बिल्कुल फर्स्ट क्लास आ रहा है। देखते हैं कितनी देर आता है। तो ये देखिए अभी तो ठीक चल रहा है, कई बार 10-5 मिनट भी ठीक चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी ये कम हो गई आवाज़ और ये चली गई है, बिल्कुल साइलेंट हो गया है। तो आवाज़ अब बिल्कुल जा चुकी है, तो फॉल्ट तो है। तो यहाँ पर वीडियो तो देखिए, यहाँ पर वीडियो तो कंटिन्यू आ रहा है, बाकी आवाज़ जा चुकी है। तो चलिए यहाँ पर मल्टीमीटर लेते हैं और एक बार हम चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर को यहाँ पर रख लेते हैं। टीवी को हमने ऑफ कर लिया है। एक बार ऑडियो केबल यहाँ से निकाल देते हैं, ऑडियो वीडियो तीनों। अब यहाँ पर ये कार्ड खोलकर चेक कर लेते हैं एक बार नीचे से, कहीं से कोई हीटिंग वगैरह या कुछ भी यहाँ पर दिखेगा ड्राई सोल्ड वगैरह, तो वो हम चेक कर लेंगे। तो ये यहाँ पे स्पीकर का जैक निकाल दिया है, ये IR का, और ये पावर सप्लाई का ये भी निकल गया है। और ये LVDS केबल है जो हमारा पैनल का, इसको भी निकाल देते हैं। तो ये लॉक ऊपर उठाया और ये निकल गया। तो ये कार्ड हमारा बिल्कुल फ्री हो चुका है। इस मॉडल के कई सेट आ चुके हैं, सभी में दोस्तों ये जो प्रोसेसर IC लगा हुआ है बीच में, बिल्कुल मेन IC, इसमें से ही साउंड गायब होता है कुछ देर चलने के बाद में। इस IC को रीसोल्ड करने से भी कुछ नहीं होता है, तो इसको हम चेंज भी नहीं कर सकते, अलग से मिलती नहीं है। तो इसका हम सॉर्ट आउट करेंगे यहीं के यहीं। तो यहाँ पर दोस्तों ये ऑडियो की 2 पिन है और यहाँ पर हमें 12 वोल्ट की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पर इसमें 12 वोल्ट भी मिल जाएंगे। देखिए सबसे नीचे ग्राउंड, उसके ऊपर 12 वोल्ट हैं। तो चलिए यहाँ पर पूरा कार्ड बदलने का तो काफ़ी ज़्यादा खर्चा भी आ जाएगा, बाकी हम सस्ते में ही इसका सॉर्ट आउट करते हैं। इसमें मल्टीमीटर की भी कोई ज़रूरत नहीं है, तो मल्टीमीटर को ऑफ करके साइड में रखते हैं। और ये आ गया है हमारा कंपोनेंट्स का बॉक्स, इसमें से यहाँ पर निकाल लेते हैं। कुछ यहाँ पर कार्ड वगैरह रखे हुए हैं, मॉड्यूल वगैरह। तो ये है हमारा MP3 कार्ड का मॉड्यूल, ये BT मॉड्यूल है, ब्लूटूथ मॉड्यूल MP3 का। और ये हमारा दोस्तों ये देखिए ये आ गया है हमारा साउंड का मॉड्यूल। तो ये हम इसके अंदर इंस्टॉल कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए कैसे इसको इंस्टॉल करना है। सबसे पहले तो इसके बारे में समझिए। 15 + 15 30 वाट का ये मॉड्यूल है हमारा, CA3110 इसका मॉडल है। तो यहाँ पर दोस्तों इधर देखिए ये इसका लेफ़्ट आउटपुट है और ये राइट आउटपुट है। इधर इसकी सप्लाई इनपुट है, DC 8 वोल्ट से 24 वोल्ट तक इसमें सप्लाई दे सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों इधर इसमें IC कंपोनेंट वगैरह लगे हुए हैं, पूरा देख पा रहे हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है, देखने में भी छोटा सा है। तो अब देखिए इसको इंस्टॉल कैसे करना है।
तो यहाँ पर हमें कुछ वायर्स की ज़रूरत पड़ेगी। ये 3 वायर हम ऑडियो इनपुट में लगाएंगे और ये 2 रेड और ब्लैक वायर हम सप्लाई पर लगाएंगे। तो इनको यहाँ पर लगा लेते हैं सबसे पहले तो यहाँ पर दोस्तों ये देखिए ब्लैक वाला हमने ग्राउंड पर और रेड वाला हमने यहाँ पर 24 वोल्ट से 8 वोल्ट के ऊपर लगा दिया है। तो दोनों को यहाँ पर अच्छे से सोल्डरिंग कर दिया है हमने दोनों वायर को। तो ये देखिए इसके बाद में तीनों वायर ये लगा देंगे हम। ये ऑडियो इनपुट पे हम इनको लगा रहे हैं। इसमें बीच में ग्राउंड है और साइड में L और R है, लेफ्ट और राइट। तो इनको भी यहाँ पर अच्छे से सोल्डरिंग कर दिया है हमने। अब इसके कनेक्शन करते हैं हम, कैसे इसको इंस्टॉल करना है। तो ये वायर हमारा सबसे पहले तो ऑडियो का ही लगाएंगे। तो बीच वाला वायर है जो ग्राउंड का, इसको यहाँ पर ग्राउंड में कहीं पर भी लगा सकते हैं, पूरे मदरबोर्ड में कहीं पर भी। तो इसको यहाँ पर हम इधर ही सोल्ड कर देते हैं, इनके पास ही। और ये लेफ़्ट राइट की जो पिन है, उनके बीच वाले जो पिन है उनके ऊपर हमने 2 लेफ़्ट राइट के ये दोनों इनपुट वाले जो ऑडियो के ये केबल लगते हैं, इनके ऊपर सोल्डरिंग कर दिए हैं। तो चलिए यहाँ पर ये तीनों कनेक्शन हमारे ऑडियो के हो चुके हैं इनपुट वाले, और ये हम सप्लाई पर लगाएंगे। तो यहाँ पर सप्लाई आपने देखी थी, मैंने आपको दिखाया था इधर, ये देखिए दोबारा से 12 वोल्ट हम इसमें यूज़ करेंगे। ग्राउंड और 12 वोल्ट फर्स्ट में ही है, तो फर्स्ट में ही हम इनको इधर की तरफ सोल्डरिंग कर देंगे, यहाँ ऊपर की तरफ ही। ये कनेक्टर के ऊपर फर्स्ट में हमारा ग्राउंड लग गया है। इसके बाद में जस्ट इसके बगल में 12 वोल्ट है, तो उस पर हम 12 वोल्ट NC के ऊपर इसको लगा दिया है। तो हमारे ऑडियो मॉड्यूल के कनेक्शन मदरबोर्ड में तो कंप्लीट हो चुके हैं। अब यहाँ पर दोस्तों ये देखिए स्पीकर का जो ये कनेक्टर है जैक, इसको यहाँ पर कट कर लेंगे, क्योंकि ये कनेक्टर तो हम नहीं लगा पाएंगे। अब यहाँ पर ये वायर है, इनको छील लेते हैं फटाफट से। तो ये हमने दोनों स्पीकर के लेफ़्ट और राइट के वायर छील लिए हैं। तो लेफ़्ट और राइट के हिसाब से ही इनको हम यहाँ पर ग्राउंड पर ब्लैक और उसी हिसाब से इसमें ये ग्रे वायर लगा दिया है हमने। तो ये एक स्पीकर के सोल्डरिंग कर चुके हैं, और ये दूसरे वायर भी यहाँ पर आ जाएंगे। बिल्कुल छोटे तो नहीं पड़े हैं, बाकी बिल्कुल बड़े भी नहीं है। तो ये दोनों वायर भी हमारे ये सोल्डरिंग कर दिए हैं। तो दोनों स्पीकर के हमारे कनेक्शन कंप्लीट यहाँ पर हो चुके हैं, देख पा रहे हैं। सोल्डरिंग काफ़ी अच्छे से हमने कर दिया है। तो इसको यहाँ पर सेट कर देते हैं अपनी जगह पर। ये एक फाइबर का वाशर लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पर कुछ कंपोनेंट है, स्क्रू लगाने से ये शॉर्टिंग नहीं होगी, क्योंकि स्क्रू हमारा अर्थिंग रहेगा, पूरा ग्राउंड रहेगा। तो यहाँ पर मदरबोर्ड के सभी स्क्रू कस लेते हैं, मदरबोर्ड को फिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमारे जो सभी कनेक्शन के जिक हैं, इनको लगा देते हैं। ये सप्लाई का, पावर सप्लाई का हमने लगा दिया है। ये IR सेंसर और स्विच पैनल का है, और ये है हमारा LVDS केबल। इसको अच्छे से लगाना है, बिल्कुल इसको पूरा सेट करके ऊपर से लॉक को दबा देना है, और ऊपर से ये टेप ज़रूरी लगाना है, ताकि मॉइस्चर इसमें नहीं जाए, डिस्प्ले में कोई प्रॉब्लम नहीं आए। सभी कनेक्शन हो चुके हैं। ये ऑडियो वीडियो की केबल आ चुकी है, वीडियो का केबल ये लग गया है। ये रेड लगा दिया हमने ऑडियो, ये वाइट लगा दिया है ऑडियो, और ये पावर केबल हमने लगा दिया है। ऑन कर दिया है स्विच, ये यहाँ पर इंडिकेटर आ गया है, ऑन कर दिया है हमने टीवी को। और ये देखिए मॉड्यूल के अंदर भी यहाँ पर इंडिकेटर आ रहा है रेड कलर का। तो मॉड्यूल हमारा ऑन हो चुका है, और ये है हमारे ऑडियो वीडियो केबल का दूसरा सिरा। तो यहाँ पर ऑडियो चेक करेंगे, ये देखिए फर्स्ट क्लास ऑडियो आ रहा है, देख पा रहे हैं स्पीकर में लेफ़्ट राइट दोनों तरफ। अब लगाते हैं ऑडियो वीडियो की केबल हमारे सेटअप बॉक्स के अंदर। तो ये देखिए यहाँ पर ये साउंड हमारा आ चुका है, बहुत ही फर्स्ट क्लास साउंड आ रहा है। और दूसरा लीड लगते ही तो साउंड काफ़ी तेज़ हो गया है, बहुत ही शानदार आवाज़ आ रहा है, बेस भी काफ़ी अच्छा आ रहा है इसमें। तो यहाँ पर देखिए वीडियो भी देख सकते हैं आप, ये हमारा वीडियो भी फर्स्ट क्लास आ रहा है। तो कोई डिफेक्ट नहीं है, हमारा साउंड जो मॉड्यूल है फर्स्ट क्लास लग चुका है। तो चलिए यहाँ पर ऑफ करते हैं, सप्लाई केबल निकाल दिया है हमने, और ऑडियो वीडियो के केबल भी निकाल लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये जो मॉड्यूल है हमारा सिर्फ ऑडियो वीडियो पर ही काम करेगा, ये प्रॉब्लम रहेगी, बाकी ये परमानेंट सॉल्यूशन हो गया है। तो इसका बैक लगा देते हैं, और इसके यहाँ पर स्क्रू लगा देते हैं फटाफट से सभी। उसके बाद इसको चलाकर हम फाइनल टेस्टिंग करेंगे। तो ये हमारे जो स्क्रू हैं सभी लग चुके हैं, ये लास्ट स्क्रू। अब ये लगा देते हैं ऑडियो वीडियो केबल इसका। तो ये ऑडियो वीडियो केबल हमारा लग गया है, ये हमारा पावर केबल लग गया है। तो पावर केबल लगते ही यहाँ पर साउंड आ गया है, ये देखिए। तो हमने ऑन भी नहीं किया है, बाकी फर्स्ट क्लास साउंड आ रहा है। तो टीवी को हमने ऑन कर दिया है। अब देखिए यहाँ पर डिस्प्ले। दोस्तों एक तो प्रॉब्लम रहेगी, पर मैंने कस्टमर से पूछ लिया था, उसको ऑडियो वीडियो पर ही चलाना है टीवी को। तो यहाँ पर जो टीवी का रिमोट है उससे आवाज़ कंट्रोल नहीं होगी, आवाज़ 0 है, फिर भी यहाँ पर साउंड फर्स्ट क्लास आ रहा है। तो ये कंट्रोल नहीं करेगा आवाज़ को। तो इसके लिए तो हमें DVB का जो हमारा सेटअप बॉक्स का रिमोट है उसी से यहाँ पर साउंड कंट्रोल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये देखिए साउंड हमारा बिल्कुल 0 हो चुका है। वापस से बढ़ाएंगे, कोई इश्यू नहीं है, रिमोट से तो वर्क हो ही रहा है। बाकी अब इसका साउंड गायब नहीं होगा। मदरबोर्ड चेंज करते तो समथिंग 3000 का खर्चा हो जाता। वैसे वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद। तो दोस्तों आपने देखा जो हमारा LED टीवी है बिल्कुल ठीक हो चुका है, साउंड बिल्कुल फर्स्ट क्लास आ रहा है, साउंड में क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी आ रही है।
पूरा जो मदरबोर्ड बदलने की भी जरूरत नहीं पड़ी है। साउंड प्रॉब्लम का परमानेंट सॉल्यूशन हो गया है। दी गई जानकारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें चैनल पर लगातार ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।